नमस्कार, योग गुजराती चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हम चर्चा करने वाले हैं ब्रीथिंग को लेकर। हमारी सांसें हमारे जीवंत होने का सीधा प्रमाण पत्र है, पर बहुत ही ज़्यादा फास्ट ब्रीथिंग करने से, वो भी लंबे समय तक करने से, हमारे मस्तिष्क में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल असंतुलित हो जाता है, जिसे ओवर ब्रीथिंग कहा जाता है, अदरवाइज रैपिड फायर ब्रीथिंग। आखिर है क्या? एक मस्तिष्क में एक ऐसी सिचुएशन कि जिसमें ऑक्सीजन का लेवल बहुत बढ़ जाता है या तो कार्बन डाइऑक्साइड बहुत कम हो जाता है, जिसके कारण ब्रेन तक ब्लड का फ्लो पर्याप्त मात्रा में नहीं पहुंचता है। और साइंस भी कहता है कि हमारे ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल इतनी पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए ताकि वो ब्रेन का कॉन्शियस बढ़ा पाए, अलर्टनेस बढ़ा पाए। अगर कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बहुत कम हो जाता है तो ब्रेन में असंतुलन पैदा होता है, क्योंकि ब्रेन तक ब्लड का फ्लो नहीं पहुंचता। और हम सभी जानते हैं कि हमारे शरीर में मस्तिष्क हमारा अहम हिस्सा है। अगर ब्रेन में कहीं पर भी ब्लड का फ्लो नहीं पहुंचा पर्याप्त मात्रा में तो इमीडिएट उसकी असर हमारे शरीर पर होने लगती है, जैसे कि हार्मोन्स के रिलेटेड, हाथों पैरों में कंपन, कई सारे ऑर्गन्स में भी डिस्कम्फर्ट होना शुरू हो जाता है, नर्वस सिस्टम्स को लेकर डिसऑर्डर शुरू हो जाता है। हम नहीं जानते हैं कि हमारी जो प्राचीन योग ऋषियों ने बताया है कि कैसे सांसें ली जाती है, कैसे छोड़ी जाती है, और कैसे, जैसे कहा जाता है कि लंबी गहरी सांस, अगर लंबी गहरी सांस हम लेंगे तो ऑक्सीजन का लेवल ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। पर वो ऋषि मुनियों ने पहले जान लिया था, उसके कारण उन्होंने क्या कहा कि लंबी गहरी सांस लो पर उसको ज़्यादा छोड़ो भी, कि अगर 4 सांसें ली है तो आप 8 छोड़ो। ये हम बात, छोटी सी बात है पर हम ध्यान नहीं रखते। जैसे कि कपालभाति क्रिया में ज़्यादातर लोग करते हैं कि बहुत ही फास्ट ब्रीथिंग, और वो भी लंबे समय तक करने से। करते क्या है, जैसे जिसके कारण ऑक्सीजन का लेवल ब्रेन में बहुत ही बढ़ जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल घट जाता है। और इसी के कारण हाथों पैरों में कंपन, या मसल्स में, पैरों के या हाथों के मसल्स में क्रैम्पिंग हो सकता है, एसिडिटी की मात्रा बहुत ही बढ़ जाती है, ये सारी असर, नमनेस आ जाती है, ये सारी असर इमीडिएट शरीर पर शुरू हो जाती है और हमें पता भी नहीं चलता कि ऐसा हो रहा है, क्योंकि हम ओवर ब्रीथिंग कर रहे हैं। इसके कारण शास्त्रों में भी लिखा है कि एक सांस लेना और छोड़ना दोनों ही अंतराल में होना चाहिए ताकि हम विटनेस बन पाए। अगर सांस ली है उस पर भी हमारा ध्यान हो और सांस छोड़े उस पर भी ध्यान हो। जैसे कि हमारे वशिष्ठ योग में बताया गया है कि कपालभाति क्रिया भी आप करो, हाँ, छोड़ने पर फोकस जरूर रहेगा, ज़्यादा रहेगा, फोर्सफुली छोड़ना भी है, पर लेना भी जो है वो भी हमारे होश में होगा, हमारे ध्यान में होगा। जैसे कपालभाति क्रिया करते हैं तो योग गुरु धीरज जी बताते हैं कि सही प्राचीन योगी ऋषियों ने कैसे किया था और वही हमें अपनाना भी चाहिए। जैसे कपालभाति क्रिया हम करेंगे तो जिसमें लेने पर भी हमारा फोकस होगा और छोड़ने पर भी फोकस होगा, सिर्फ छोड़ने पर हमारा फोकस नहीं रहेगा, जिसके कारण हम जो करेंगे उसमें विटनेस, हम खुद जुड़ पाएंगे, विटनेस आएगा। सांस लेने और छोड़ने पर हमारा ध्यान रहेगा तो हमारा मन जो है शांत रहेगा, और अंतराल में होगा तो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल जो है वो संतुलित हो जाएगा। हमारे ऋषियों ने क्या कहा है कि पहली सिचुएशन यही है कि लंबी गहरी सांस लो, उससे ज़्यादा छोड़ो। 4 सांस लिया है तो 8 सांसें छोड़ो। अदरवाइज दूसरी कंडीशन है कि अगर आप सांस लिए हो तो भी कुंभक करो, जिसमें सांस लेना अगर 4 मात्रा में है तो आप 8 या रोको, और छोड़ना है अगर छोड़ने के बाद आप कुंभक करते हो, होल्डिंग करते हो, आंतरिक कुंभक या बाह्य कुंभक करो।
जैसे आंतरिक कुंभक, दोनों में ही क्या होगा कि एक सिचुएशन ऐसी आएगी कि ऑक्सीजन का लेवल जो है ऑटोमेटिकली घट जाएगा, तो कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का संतुलन हो जाएगा। जैसे 4 लिया है तो 16 आप रोक सकते हो और 8 छोड़ो, यानी कि छोड़ने की मात्रा, रोकने की मात्रा, कुंभक की मात्रा दोनों ही परिस्थिति में सही होगी, तभी हम सही मात्रा में हमारे ब्रेन तक ब्लड का फ्लो जो है, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो संतुलित रहेगा। और यही परंपरा योग ऋषियों ने बहुत ही पहले जान लिया था। और कई बार हम तस्वीर में भी देखते हैं कि जो भी है ऋषि है, योग ऋषि, उनका ऐसे पेट अंदर है, एकदम से अंदर, यानी कि उन्होंने जरूर कुंभक लगाया होगा। चीन लॉक है, यानी कि सांसों को रोका होगा। जब हम सांस रोकते हैं तो ऑटोमेटिकली ऑक्सीजन का लेवल घट जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बढ़ जाता है। तो दोनों ही लंबी गहरी सांस के बाद ऑक्सीजन का लेवल जो बढ़ेगा, तो दोनों ही सिचुएशन में कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का लेवल संतुलित हो जाएगा। और साइंस क्या कहता है कि पर्याप्त मात्रा में, सर्टेन मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड हमारे ब्लड में होना जरूरी है। क्यों? क्योंकि वही हमारे अलर्टनेस को बढ़ाता है, हमारे कॉन्शियस को बढ़ाता है। तो ऐसे अगर हम करेंगे तो हमारे जो प्राणायाम या तो कोई भी क्रिया का सबसे पहला तो हम यही कहना चाहते हैं कि क्रिया का हेतु है कि क्लींसीनेस। जैसे कपालभाति क्रिया हम करते हैं तो वो क्लींसीनेस ऑफ द नजल पासेस है, तो उतने तक ही करो। अब 20-21 जैसे हमने बताया है, ऐसे सही मात्रा में 21-21 बार, ऐसे 3 बार आप कर सकते हो, 3 राउंड। कई संस्थानों में बताया गया है कि भस्त्रिका प्राणायाम में भी बहुत ही फास्ट करो, उसमें भी सेम ही है। आप हो सकता है आप ओवर ब्रीथिंग का शिकार हो जाए, आपको तुरंत ही नॉसियास या वॉमिटिंग्स जैसा होने लगे। तो ये सिचुएशन से बचने के लिए आप कपालभाति क्रिया करो या कोई भी प्राणायाम करो, तो जैसे हमारे प्राचीन योग ऋषियों ने बताया है। अगर वो मालूम ना हो तो हमारी योग गुरु धीरज जी की जो चैनल है उसमें भी आप देख सकते हो। और हमारी योग गुजराती चैनल में जो 5 प्राणायाम सही क्रमांक और सही क्रमांक में कैसे किया जाता है वो बताया गया है, उसको भी आप फॉलो करके सही मात्रा में करो और सच्चे तरीके से करो, ताकि उसका ज़्यादा लाभ आपको मिले। ना कि आप एकदम से करने से कि योग से आप बरकरार हो जाओ कि नहीं, इससे एसिडिटी मेरी बढ़ गई है, इससे चेस्ट में पेन होने लगा है, वॉमिटिंग होने लगी है, वो सब ना हो। इसके लिए आप ये ऐसे प्राणायाम की क्रिया आप करो। और दूसरा हम यहाँ ये भी कहना चाहते हैं कि कपालभाति क्रिया के बाद आपको तुरंत उठना नहीं चाहिए। कोई भी क्रिया हो, कोई भी फास्ट ब्रीथिंग हो, उसके बाद आपको चंद्रों को एक्टिव करने के लिए आपको कोई भी स्लो ब्रीथिंग, जैसे आप अनुलोम विलोम ले सकते हो, भ्रामरी प्राणायाम ले सकते हो, या तो ओंकार भी ले सकते हो। तो ये जैसे करोगे तो आपकी एक चंद्र और सूर्य नाड़ी में बैलेंसिंग आएगा। और योग में तो कहा भी गया है कि समत्वम योग उच्यते। तो यही बैलेंस के कारण आप ज़्यादा ऊर्जावान को प्राप्त होगे, आप ज़्यादा शांति को प्राप्त होगे, आपका जो कॉन्शियस लेवल है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेगा, जिसके कारण आप में एक अलर्टनेस आएगी। और कहा गया है होश ही परम योग है। ऐसे आप जरूर से करिए। जैसे यहाँ हम कर रहे हैं कपालभाति क्रिया और उसके बाद हम भ्रामरी प्राणायाम 2 बार लेंगे। कैसे करना है? शांति से बैठ जाए, स्पाइन को सीधी, खभा सीधा, भ्रामरी प्राणायाम करेंगे। ऐसे आप करें, कपालभाति क्रिया हो या कोई भी फास्ट ब्रीथिंग हो, उसके बाद आप सारे प्राणायाम करें वो तो बेहतर है। पर अगर समय ना हो तो कम से कम एक रिलैक्सेशन प्राणायाम जरूर करें। और
कहते भी हैं कि योग तो स्वयं करने की चीज़ है, तो आप करो, प्रैक्टिकली देखिए और हमें कमेंट जरूर करना। ओवर ब्रीथिंग जो कहा गया है उसको आप गूगल में भी सर्च कर सकते हो कि ओवर ब्रीथिंग की समस्या से कैसे कैसे डिस्कम्फर्ट शरीर में हो सकते हैं। जरूर करना। हमारे योग गुजराती चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जो रेड बेल है उसको प्रेस करना, तो हमारी चैनल सब्सक्राइब हो जाएगी और आने वाली हर एक जो माहिती है वो आपको तुरंत ही मिलने लगेगी। इस चीज़ का ज़्यादातर लाभ आप तुरंत ही ले पाओगे। आज के लिए इतना ही। आभार आप सभी का।